किसी भी इंसान का छींकते समय उनकी आंखों का खुला रहना इम्पॉसिबल है, लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों होता है? चलिए दोस्तों, पहले हम ये जान लेते हैं कि हमें छींक आती क्यों है। जब कोई भी डस्ट पार्टिकल या माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे शरीर में नाक के थ्रू एंटर करता है, जो कि हमारे शरीर के लिए हार्मफुल होता है, तो हमारा शरीर उन डस्ट पार्टिकल या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को बाहर निकाल देता है और इसी को हम छींक बोलते हैं। और वही डस्ट पार्टिकल या माइक्रो ऑर्गेनिज्म दोबारा से आंखों के थ्रू बॉडी में एंटर ना कर जाए, इसलिए हमारा शरीर छींकते समय हमारी आंखों को अपने आप बंद कर देता है।